বিজিত ঋষি কবায়ভিরদন্তমুনস্তুরগম জয়যতন্তি যন্তমতিলোলমুপায়খিদ ব্যাসন সতামৃত সমবহায় গুরশ্চরণম বনিজ ইবাজ জন্ত কৃপকর্ণ ধরা জলধৌ বিজিত ঋষি কবায়ভিরদন্তমুনস্তুরগম জয়যতন্তি যন্তমতিলোলমুপায়খিদ ব্যাসন সতামৃত সমবহায় গুরশ্চরণম বনিজ ইবাজন্ত কৃতকর্ণ ধরা জলধৌ শিশিল ভক্তি সিদ্ধান্ত সরস্বতী গোস্বামী ঠাকুর প্রভুপাদজি নে বতায়ে ব্রহ্মাণ্ড ভ্রমিতে কোনো ভাগ্যবান জীব গুরু কৃষ্ণ প্রসাদে পায় ভক্তিলতা বীজ। শিল ভক্তি সিদ্ধান্ত সরস্বতী গোস্বামী ঠাকুর প্রভুপাদজি নে বতায়ে ইসি জন্মেই ভগবত প্রাপ্তি সম্ভব হ্যায়, ইসি জন্মেই ভগবত প্রাপ্তি হর হালত মে সম্ভব হ্যায়। আগর নিষ্কিঞ্চন পরমহংস গুরু বৈষ্ণব যো হ্যায় গুরুদেব গুরুপাদ পদ্ম কা বাস্তব সেবা হো যায়, বাস্তব সেবা হোনে কা সাথ সাথ গুরু প্রসাদ কে দ্বারা ভগবত প্রাপ্তি ইসি জন্ম মে সম্ভব হো সকতা। আর ভক্তিবিনোদ শিল সচ্চিদানন্দ ভক্তিবিনোদ ঠাকুর জি নে বতায়ে যেহি গুরু ওহি বৈষ্ণব, যেহি বৈষ্ণব ওহি গুরু, অর্থাৎ অখণ্ড গুরুতত্ত্ব কো প্রতিপাদন কি। পহলে ভি হাম চর্চা কিয়ে থে গুরুবাগ গয়া তৎসেবন অবিরোধেন চ অন্যেষাম অপি বৈষ্ণবানাম সেবনম শ্রেয়, জীব গোস্বামী পাদজির বতায়া। ইহাঁ সিদ্ধান্ত ইয়ে হ্যায় মায়াবাদী কা মাফিক এ হামারা গুরু তোমারা গুরু এই যে বিচার চলতা হ্যায় বাজার মে ইয়ে কই ইসকা কই বেস নেই, অজ্ঞ লোক হ্যায় বোকা কুছ জানতে নেই। প্রভুপাদজি নে বতায়ে জীব গোস্বামী পাদ কা যে বিচার হ্যায় ইসমে গুরুজি কা আজ্ঞা লেকর গুরুজি কা সেবা কা বিঘ্ন না হয়, অর্থাৎ গুরু সেবা মে গুরু সেবা লঘু সেবা মে বদল না যায়, ধ্যান সে না গুরু সেবা হামারা গুরু সেবা আগর লঘু সেবা মে বদল যায় তো বড়া পশ্চাত্তাপ কি বিষয় হ্যায়। গুরু সেবা আদমি লোক সব আদমি জানতা নেই, ও লোক সোচতে হয় কি গুরুজি কা থোড়া বহুত বড়া খানা পিনা কাপড় রহনে কা এইসব সোচতে হয় কি গুরু সেবাই হো গিয়া আর কিছু নেই, হ্যাঁ। আর লঘু সেবা মে লগে লঘু সেবা মে লগে রে তো ঠিক নেই, গুরু সেবা লঘু সেবা এই যে ভাব হ্যায় বহুত সূক্ষ্ম বিচার হ্যায়। জেসে কি এক উদাহরণ আমনে উঠায়া থা আপকো মালুম হ্যায় কি নেহি ভুল গিয়া, বলে এসলে গৌর কিশোর দাস বাবাজি মহারাজ নে বিমলা প্রসাদ সরস্বতী এক শিষ্য ইনকো আদেশ কিয়ে থে আমার প্রভু কবি কলি কা ব্রহ্মাণ্ড মে নহি জানা, কিসি কো শিষ্য নহি বানানা, কলি কা ব্রহ্মাণ্ড মে নহি জানা কিসি কো শিষ্য নহি বানানা, এসা করকে সারে আদেশ কিয়ে থে। লেকিন বাহারি দৃষ্টি মে বিচার কিয়া যায় তো লাগতা হ্যায় কি প্রভুপাদজি গৌর কিশোর দাস বাবাজি মহারাজ কা আদেশ পালন নহি কিয়ে, এসা লাগতা হ্যায় শিষ্য নহি বানানা কলি কা ব্রহ্মাণ্ড মে নহি জানা এসা করকে যে আদেশ দিয়ে হ্যায় তো বাহারি বিচার মে লাগেগা যে প্রভুপাদজি নে তো বহুত শিষ্য বানায়, প্রভুপাদজি নে তো কলি কা ব্রহ্মাণ্ড মতলব কলকাতা গৌরকিশোর বাবা এই মানে করতে থে মজা করকে তো উসমে নহি জানা বোলা। প্রভুপাদজি নে বতায়ে হামনে গুরুজি কা আদেশ উল্লঙ্ঘন নহি কিয়ে, হামনে কবি কই শিষ্য নহি বানায়া সারে গুরু বানায়া, হামারা জিন্দগি মে কেবল গুরু বানায়া শিষ্য নহি বানায়া, এক ভি শিষ্য নহি। আর মে কলি কা ব্রহ্মাণ্ড মে নহি যাতা হুঁ
मैं कली का ब्रह्मांड में नहीं जाता हूँ, मैं अप्राकृतो संकीर्तन सदन हरिनाम संकीर्तन सदन जो गौड़ीय मठ है, गौड़ीय मठ में जाता हूँ। मैं कली का ब्रह्मांड में नहीं जाता हूँ। असत्संग नहीं करना, असत्संग नहीं करना, शिष्य नहीं बनाना और कली का ब्रह्मांड में नहीं जाना, किसी का संग नहीं करना, किसी का। श्री गौर किशोरदास बाबा जी महाराज ने बार बार बताए, किसी का संग नहीं करना, किसी को शिष्य नहीं बनाना, कली का ब्रह्मांड में नहीं जाना। तो क्या हम ये सोचेंगे कि प्रभुपाद गुरु जी का, परमहंस गुरु जी का आदेश को उल्लंघन किए? इसमें क्या विचार बैठता है, क्या विचार करोगे? प्रभुपाद जी ने बताए कि देखो, हमने कोई शिष्य नहीं बनाया, सारे गुरु बनाया, परीक्षा करके देख सकते हो। वास्तविक विचार ही है, कोई परमहंस गुरु वैष्णव जो है कभी किसी को शिष्य नहीं बनाते। बाहरी दृश्य में लगता है कि शिष्य बनाया, लेकिन उसको गुरु मानता है। इस प्रसंग में मैं विचार करूं, क्योंकि प्रभुपाद का विचार समझ में आए तो श्रील भक्तिपूर्ण पुरी स्वामी महाराज का विचार समझ में आएगा, क्योंकि जो प्रभुपाद का विचार है वही हमारा गुरुपाद पद्म श्रील भक्ति प्रमोद पुरी गोस्वामी महाराज जी का विचार है, वही श्रील परम पूज्य केशव गोस्वामी महाराज जी का विचार है, वही परम पूज्य भक्ति रोक श्रीधर गोस्वामी महाराज का विचार है, वही पद्मपाद श्रील भक्ति माधव गोस्वामी महाराज का विचार है। सिर्फ अज्ञान के कारण, सिर्फ अज्ञान के कारण सब आपस में लड़ाई करते रहते हैं। वास्तविक विचार जो है सब प्रभुपाद का विचार का ऊपर ही प्रतिष्ठित है, लेकिन आम आदमी जानते नहीं। इस प्रसंग में हम बाद में चर्चा करेंगे, पहले इसका उत्तर आप सुन लो। प्रभुपाद जी बोल रहे हैं, हमने एक भी शिष्य नहीं बनाए, सारे गुरु बनाए, इसका प्रमाण भी प्रभुपाद दिए हैं। और हम कली का ब्रह्मांड में नहीं जाते कभी, हम अप्राकृतो हरिनाम संकीर्तन सदन जो है गौड़ीय मठ जो है उसमें, गौड़ीय मठ में मैं जाता हूँ, वहाँ रहता हूँ, दूसरे जगह कली का ब्रह्मांड में। और किसी का संग नहीं करना, हमारा गुरुपाद पद्म आदेश दिए, आप लोग विश्वास करो, मैं किसी का संग नहीं करता हूँ, किसी का संग नहीं। श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद जी ने बताएं, हमारा गुरुपाद पद्म परमहंस श्रेष्ठ श्रील गौर किशोरदास बाबा जी महाराज, इनके संग ऊंचा संग, इतना ऊंचा संग। गौर किशोरदास बाबा जी महाराज का संग प्राप्ति करना मतलब है राधा रानी का संग, गुणमंजरी का संग, राधा रानी का संग। श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर भोपाल जी ने बताए, ये हमारा परमहंस श्रेष्ठ श्रील गौर किशोरदास बाबा जी महाराज का ऊंचा ऊंचा संग प्राप्ति करने के बाद मेरा दुनिया में किसी का संग करने का कोई रुचि नहीं रहा, मेरा अंदर में कोई रुचि नहीं है किसी का संग करूं। विश्वास करो आप, इतना ऊंचा संग दे दिया हमको हमारा गुरुपाद पद्म ने, हमको और किसी का संग करने का रुचि नहीं है। किसका संग करूं, दुनिया का किसी का संग करने का, ये जो अवस्था है इस बात को हम विचार करेंगे गुरु तत्व का आधार पर। सिलो महाराज जी गौर किशोरदास बाबा जी महाराज जो जो तीन आदेश किए, ये तीन का कोई उल्लंघन नहीं किए, सदा सर्वदा पालन किए थे श्रील प्रभुपाद भक्ति सिद्धांत सरस्वती। आम आदमी इतना नीचा है, इतना गंदा है उसका विचार, बोलते रहते हैं कि प्रभुपाद जी ने क्या गौर किशोरदास बाबा जी महाराज का कपड़ा धोया है कि रसोई किया, क्या सेवा किया है? इतना पशुवृत्ति संपन्न है मानुष, आदमी इतना नीचे गिर गया, आदमी इतना नीचे गिर गया तो उसका कोई शर्म नहीं है। वो ऐसा तर्क उठाता है कि प्रभुपाद जी ने गौर किशोरदास बाबा जी महाराज का क्या सेवा किया, कोई रसोई किया कि कपड़ा धोया, क्या किया, क्या सेवा किया? ये सब पशुवृत्ति संपन्न मानुष है, ये लोग जानते नहीं क्या बोल रहा है। श्रील प्रभुपाद जी गुरुवाणी का रखा किया, सबसे बड़ा सेवा है, सबसे बड़ा सेवा गुरुवाणी।
हमारा ये तमाम गौड़ीय वैष्णव जगत का जो संपद है वो कौन सी संपद है? मूर्ख आदमी समझते नहीं कि वो ढेर सारे रुपया पैसा इकट्ठा कर दिया, बिल्डिंग बना दिया। मूर्ख आदमी है सब, महामूर्ख, मूर्ख नहीं। वो सोचता है कि बिल्डिंग बना दिया, सब हो गया, वो बस गुरु सेवा हो गया, लोग तो सम्मान करेगा ना, बड़ा बड़ा व्यवस्था है, सब कुछ है, भोज भंडारा। किंतु बोका लोग ऐसा समझेगा, तत्वविद को कभी धोखा देना संभव नहीं। तत्वविद जानता है, जो तत्वविद है वो जानता है गुरु सेवा क्या है। ये सब बारे में श्रील प्रभुपाद खुद बताए, परम पूज्य केशव कुशी महाराज भी बताए, भक्तिविनोद ठाकुर, बहुत सारे हमने ये बात पढ़ा, भड़ा सभा में बहुत चिल्ला चिल्ला के भी बात किए। जो हमारा सबसे बड़ा जो संपत्ति है ये गौड़ीय संप्रदाय का, वो कौन सी संपद है? कौन सी संपद? वाणी वैभव। हमारा सबसे बड़ा संपत्ति है वाणी वैभव, यही हमारा वैभव है, बाकी वैभव हम मानते नहीं। हम रघुनाथ दास गोस्वामी जी, श्रील प्रभुपाद, श्रील गौरकिशोर दास बाबा जी महाराज, ये सब जो है ये खानदान का है। देखो रघुनाथ दास गोस्वामी जी, रूप गोस्वामी जी, सनातन गोस्वामी, जीव गोस्वामी, ये लोग का जो संपद है, यही जो संपद दे के गया है, इसी को रक्षा करना मतलब है गुरु सेवा। बात सब सोच लो, ये कथा हर जगह चले जाए, लोगों को जो भूखा बनाने का जो चक्कर है ये बंद हो जाए, ये सबसे बड़ा गुरु सेवा है। सबसे बड़ा गुरु सेवा है जो गुरुवाणी जो है, वाणी वैभव को संरक्षण करना। हमने चिल्ला चिल्ला कर बड़ा समाज में ये सभी उठाया, बड़ा बड़ा सभा में, द ओनली ड्यूटी ऑफ एन आचार्य इज टू गिव फुल प्रोटेक्शन टू सिद्धांत वाणी। एक आचार्य का कोई दूसरा कुछ ज़्यादा कुछ काम ही नहीं, एक काम है, ये एक काम के द्वारा सारे दूसरा काम अपने आप बन जाए। एक आचार्य का पहला काम है और सिद्धांत वाणी, वाणी वैभव को संरक्षण करे। अगर ना कर पाए वो कुलांगर है, कुलांगर गुरु नहीं है, बिल्कुल नहीं। ये पूरा गौड़ीय वैष्णव वैभव जो है ये वाणी वैभव को संरक्षण करना, ये अगर करने का कोई इच्छा नहीं, बाकी सब भोज भंडारा और लोगों को भड़काने का, उल्टा रास्ता में भेजने का कोशिश है, वो तो सोच लो को कूलो पांग सुना हो, भागवत में जो बोला है, कुछ करने का नहीं। बहुत सारे विचार है। श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद जी अपना आविर्भाव तिथि जो है उस तिथि पे आसन में बैठे हुए हैं, वैशासन में सारे शिष्य लोग जो है उनका पूजा कर रहे हैं, आरती कर रहे हैं। श्रील सरस्वती ठाकुर अपना अभिभाषण में जब सारे आदमी गुरु जी के बारे में प्रवचन किया, पुष्पांजलि या बाघ पुष्पांजलि, प्रभुपाद ने बड़ा दुखी होकर अप्राकृत दुख प्रकाश करके बोले, आज हम ये जो वैशासन में बैठा हुआ है, मेरे सामने जो है सब ये हमारा गुरु वर्गो, ये हमको शिक्षा देने के लिए गुरु को कैसे पूजा करना चाहिए, गुरु तत्व कैसा है इसको हमको समझाने के लिए आज ऐसा पूजा का आचरण करके दिखाया। ये सब मेरा सब विपोद उद्धारण बांधव है, ये सब मेरा है सामने जो है ये शिष्य नहीं है, मेरा गुरु वर्ग है और मेरा विपोद उद्धारण बांधव। मेरा मन जो है कब कहाँ चले जाए कोई ठिकाना नहीं। ये जो हमारा गुरुवर्ग चारों ओर हमारा सामने रहते हैं, इन लोगों का जो उत्साह हुआ है गुरु सेवा में, जितना निष्ठा है, विचार है, इसके द्वारा हमारा हृदय में प्रेरणा मिलते रहते हैं, हम भी प्रेरणा मिलते रहते हैं। इसलिए देखो हमारा पुत्री का पुकास आदि इतना सारे वाणी का सेवा में हमारा उत्साह देते हैं, ये सब हमारा उत्साह देने वाले प्रेरणादायक जो है। हम वैशासन में बैठ के विश्वास करो, आप लोग हमने पूजा नहीं लिया, बोला आपने तो लिया पूजा, बोल नहीं लिया, बिल्कुल हम पूजा नहीं लिया, जो सब आपने हमको पूजा करने का जो व्यवस्था किया वो सब पूजा हमारा गुरुपाद परमहंस श्रेष्ठ गौरकिशोर दास बाबा जी महाराज के चरण में हम पहुँचा दिया, हम एक बूंद भी कोई सेवा
ग्रहण नहीं किया, आप लोग विश्वास करो। गुरु तत्व का इतना गंभीर विचार है का हम पागल का माफिक बताते रहे, वास्तव सत्य कथा दुनिया हमसे रूठ जाए, बड़ा गुस्सा हो जाए, क्यों ये सब बात बोल रहे हैं। वास्तव विचार ये है कि गुरु पूजा क्या चीज है, जो वास्तव गुरु सेवा करते करते जब खुद गुरु हो गया वही जानता है। जब गुरु सेवा करते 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 एक स्वयं गुरु तत्व में प्रतिष्ठित हो जाता वही वास्तव गुरु सेवा कर पाते, नहीं तो गुरु सेवा करना उतना आसानी नहीं, संभव नहीं है। आज गुरुपाद पद्मों का तिरुभाग तिथि आप देख रहे हो सामने, गुरुपाद पद्मों का हमारा उत्सव क्या है, पहले हमारा मापिक कांगाल का उत्सव है ज़्यादा करके हरिकथा कीर्तन करना, और दूसरा तो कुछ है नहीं। श्रील गौर किशोर दास बाबा जी महाराज बोल रहे आज बड़ा भारी महा महोत्सव है, किस चीज़ का, बोले आज बड़ा हम संकीर्तन महोत्सव करेंगे, यही हमारा मापिक कामंग कांगाल का ये सबसे बड़ा उत्सव है। उस दिन भी बताया था, आज गुरुपाद पद्मों का तिरुभाग तिथि है, आपका विचार से, आप लोगों का विचार से आज गुरुपाद पद्मों रासलीला में प्रविष्ट हुए, बड़ा आनंद की बात है। रास पूर्णिमा का तिथि उस समय गुरुपाद पद्मों छोड़ के साक्षात नंदनंदन भगवान श्री कृष्ण का रासलीला में पहुँचे, ये आनंद की बात है। और विरह तो ऐसा है कि अब साक्षात रूप से दर्शन नहीं होगा, लेकिन वास्तव शिष्यों का हृदय में हर वक्त गुरु जी का आविर्भाव हर वक्त है, इसका तिरोभाव कभी नहीं है। वास्तव जो शिष्य है उसका हृदय में गुरु तत्वों का, गुरु जी का जो हर वक्त आविर्भाव है, इसमें तिरोभाव बोल के कोई चीज़ है नहीं है। और जो तिरोभाव जो है आज लगता है कि बाहरी दृष्टि में तिरोभाव तो है ही है, लगता है कि आज गुरुपाद पद्म बाहरी दृष्टि में अंतोध्यान करके सत शिष्यों का हृदय में जो नित्य उदित होकर रहता है, आ लगता है अभी आज ही आविर्भाव है। प्रभुपाद कह रहे हैं कि आप लोगों का दृष्टि में आज तिरोभाव है कि जगतवासी को वंचित करते हुए हमारा गुरुपाद पद्म क्या कि जगतवासी को वंचित करते हुए कि जो लोग विमुख है और आज अंतर धन लीला में चले गए, और ऐसा लगता है कि गुरु जी हमारा पास पहुंच गए, हमारे साथ है, सेवा चल रहा है, सब कुछ ऐसा करके विचार उठाया। प्रभुपाद का अनुगत्य का प्रसंग में गुरु जी कुछ बातें कही थी, बहुत सारे सिद्धांत तो है। भक्ति प्रमोद पुरी सिंह गुरु महाराज जो ब्रह्मचारी अवस्था में थे, इस समय प्रणवानंद ब्रह्मचारी, प्रभुपाद का तिरुभाव तिथि में गुरु जी कह रहे हैं कि अंतिम समय में हमको और परमानंद प्रभु जो बचपन में आए थे प्रभुपाद जी का पास, ये दोनों परमानंद प्रभु है, परमानंद प्रभु और ये प्रणवानंद ब्रह्मचारी दोनों ही छोटो, परमानंद प्रभु 10-12 साल की उम्र में आए थे और गुरु जी थोड़ा और ज़्यादा था, जो भी है नित्य जगत का है। तो आने का बाद ये सब सेवा की, वाणी सेवा में आने का साथ साथ वाणी सेवा में लगा दिया। ये प्रभुपाद जी का आचार्यशिप जो है, प्रभुपाद जी का जो आचार्यत्व है, गुरु जी बताए जो प्रभुपाद जी का आचार्यत्व का यही स्पेशलिटी था, कोई भी आदमी प्रभुपाद जी के सामने आए वो कैसा है, उसका पूर्व संस्कार क्या है, समझ के प्रभुपाद उसको उसी सेवा में लगा देते। ये दूसरा गुरु जो है वो सबका हिम्मत नहीं, प्रभुपाद जी का ऐसा था, प्रभुपाद जी जो जिस संस्कार से आए हैं उसको उसी सेवा में लगा दे। इसलिए भक्ति पूर्ण पूर्वी विश्व में गुरु महाराज जी को वाणी सेवा में लगा दी, पहले से वाणी सेवा में लगा दी। और भोपाल जी अंतिम समय में जो अस्वस्थ लीला किए, पुरुषोत्तम धाम चटक पर्वत में भोपाल जी का शरीर बहुत अस्वस्थ लीला प्रकाश की, विनोद प्रभु विनोद बिहारी जो है श्रील परम विजय केशव गोस्वामी महाराज भोपाल का पास एकांत में जाके बड़ा शोक प्रकाश किया, भोपाल अब अस्वस्थ लीला कर रहे हो हैं, हम लोग बेसहारा हो जाएंगे, ऐसा करके भोपाल जी का पास बताए। भोपाल जी ने बड़ा उदास होकर बोले
अब हमारा बात कोई ग्रहण नहीं कर सकता, अब हमारा बात कोई ग्रहण नहीं कर रहा है, अब ज़्यादा रह के क्या करे, इतना ही बता दिया। हमारा जो बात है सब आदमी ग्रहण नहीं कर पाता और रह के क्या करे, इतना ही बोल दिया। उसके बाद तिरुंडी मठ में आया, तिरुंडी मठ में आए उसी लास्ट शेष तिरुंडी मठ में चटक पर्वत से तिरुंडी मठ भुवनेश्वर में आए। गुरुपाद पद्मशील भक्ति प्रमोद प्रिय स्वामी महाराज जो ब्रह्मचर्य अवस्था में थे उसका साथ थोड़ा मजाक किया, ए प्रणवानंद को थोड़ा संन्यास देना चाहिए, प्रणवानंद को संन्यास देना जरूरी है। उसके बाद मजाक किया, पूर्णवानंद अपना माता देवी को, माता ठाकुरानी को बहुत प्यार करते हैं, ऐसा किया। पूर्णवानंद माता ठाकुरानी को, उसका माता ठाकुरानी को बहुत प्यार करते हैं, ऐसा करके अब क्या किया जाए, इतना ही बोला और कुछ नहीं बोला, सिर्फ बोला उसको संन्यास देना चाहिए, इतना बोला। फिर चटक, फिर जो भुवनेश्वर जो तिरुंडी मठ, उधर से फिर कलकत्ता गौड़ीय मिशन में पहुँचे। गौड़ीय मिशन में आने का बाद पोपा जी और अस्वस्थ लीला ज़्यादा प्रकाश किए। एकांत में एकदम अपना भजन कुटीर में डॉक्टर आके बार बार बोला, आपको एकदम बिल्कुल प्रवचन जो बात है बातें नहीं करना चाहिए, जितना बातें कम करोगे अच्छा है। लेकिन पोपा जी बड़ा दुख के साथ, एक वैद्य है डॉक्टर के साथ, डॉक्टर के पास बताते थे जे देखो डॉक्टर, अगर मैं प्रवचन बंद कर दूं तो और ज़्यादा अस्वस्थ हो जाऊं, प्रवचन संकीर्तन करते रहे तो उसमें मैं सुस्त रहता हूं। डॉक्टर तो अवाक हो गया, डॉक्टर का हैं कैसा है, और कभी कोई आए तो बोले देखो ये लोग मेरे को हरिकथा नहीं बोलने देते हैं, ऐसा करके। बस थोड़े ही दिन में पोपा जी और अस्वस्थ लेला प्रकाश किए। उसके बाद जो जैसे लीला प्रकाश करते हैं वैष्णव लोग, ऐसा ही किए। उसके बाद दो सेवक जो है प्रणवानंद ब्रह्मचारी और परमानंद प्रभु, दोनों को मिशन का तरफ से सेवा में लगा दिया गया। आप लोग एकदम अंतरंग सेवा, जो प्रभुपाद का जो शेष अंतिम समय, इस समय सेवा में लगा दिया। 12 घंटा प्रणवानंद ब्रह्मचारी गुरुपाद से भक्तिपूर्ण पूर्वी स्वामी गुरु महाराज, और 12 घंटा जो है ये परमानंद प्रभु, 12 घंटा किसी भी समय प्रभुपाद को छोड़ के नहीं जाना, किस समय क्या हालत हो ऐसा अस्वस्थ लीला कर रहे हैं। गुरुपाद पद्म बोले रात का समय का सेवा मेरा था, पूरा तमाम रात जाग्य हरिनाम करता था। प्रभुपाद का ऊपर विशेष नज़र रखते थे क्या सेवा, क्या जरूरी है नहीं है। अंतिम समय में जब निशांत तो लीला है 3, 3:30, 4:15 बजे, उस समय ने मैं क्या की, भले हमारा सेवा समाप्त हुआ 4 बजे और परमानंद थोड़ा आगे ही आया, उसको जो सेवा का जो सामान है समझा, इतना तक दवा दिया, इतना तक ऐसा ऐसा किया करके समझा बुझा कर, जब गुरुपाद पद्म कमरे से प्रभुपाद का भजन कुटी से निकल के धीरे धीरे जा रहा है, चिंता कर रहा है जब अभी प्रभुपाद जी अगर चले जाए तो पूरा दुनिया अंधकार हो जाएगा, क्या करे। बस फिर जा रहा है, ऐसे बारंदा दी के प्रभुपाद जी का कमरे से निकल कर जा रहा है, लगता है कि चारों ओर अंधेरा, प्रभुपाद जाएगा तो चारों ओर अंधेरा। इतने में सोचते सोचते चिल्लाया परमानंद प्रभु, परमानंद जल्दी आओ, प्रभुपाद प्रभुपाद। बस आया तो अंतिम समय प्रभुपाद जी निशांत लोला में प्रविष्ट हो गए, हाहाकार मच गया चारों ओर, विद्युत का मापिक चारों ओर खबर पहुंच गया जे प्रभुपाद जी भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर अंतिम लीला में प्रवेश की। तो उसके बाद जो है गुरु जी बताए थे एक आश्चर्य चीज़ है, गुरुपाद पद्म बताए थे उस समय एक आश्चर्य घटना हुआ। मंदिर में जितना सारे घड़ी है पोपा जी समय अंतोधन के उस समय स्टाकअप हो गया, जितना सारे घड़ी है जिसका सारे घड़ी एक जगह बंद हो गया पूरा। गुरु जी ये बताए श्रील भक्तिपूर्ण पूरी महाराज जी का जो शतवर्ष तिथि
100 साल पूर्ति का उत्सव हुआ था आविर्भाव का, उस समय इस अधम दास का ऊपर आदेश हुआ था, उसका जो जीवन चरित्र जो है संक्षिप्त रूप में प्रकाश करने का, क्योंकि हमारा पास डायरी फायरी कुछ नहीं दिया, क्योंकि हम अगर लिखे तो हमारा नाम हो जाएगा, हम गुरु जी का जीवन ही लिखा है, डायरी फायरी सब गायब कर कुछ नहीं दिया, जो भी ठाकुर जी का इच्छा ही है, मैं तो नालायक हूँ ऐसे ही, मेरा कोई योग्यता है नहीं। गुरु जी का जबान से जो सुना था और थोड़ा बहुत स्केच लाइन करके एक जिस्ट, लेकिन वो जो गुरु जी का कृपा से वो जो छोटा सा जिंदगी जीवन है उसका नाम दिया था आमार किछु कथा, ये नाम था शतवर्ष का पुस्तिका में निकाला था, लेकिन ये पढ़ोगे तो आपका बड़ा बड़ा धक्का लगेगा हृदय में, देखने में छोटा ही है, आमार किछु कथा ये बोल के, क्योंकि पूरा जीवन ही तो है नहीं, दिया नहीं डावड़ी, इसलिए ऐसा लिखा आमार किछु कथा। इसमें क्या आएगा, सिद्धांत तो भी आएगा, विचार भी आएगा, बहुत विचार करके ये नाम दिया गुरु जी का हिसाब से। अंतिम में जाके गुरु जी को पुरी में गया, पुरी में पूरी उस समय पुरी में गुरु जी रहते थे, उस समय हम गुरु जी को दिखाने के लिए अंतिम सब एडिटिंग हो गया, अब गुरु जी को दिखाए बिना हम प्रकाश नहीं कर सकता, जाके गुरु जी तो 100 साल का उम्र है, आप समझते हो 100 साल का उम्र में ये महापुरुष का जो प्रभाव है, हम देख के तो पागल हो गया, गुरु जी विस्तारा में ऐसे ही रहते, क्योंकि पूरा जिंदगी ऐसा लिखते लिखते ऐसा हो गया था, पूरा जिंदगी सारा दिन भर लिखते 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 ऐसा करते करते ऐसा हो गया था। अंतिम समय में भी गुरु जी कहते थे, प्रभुपाद जी मेरे को ये देखो ये कलम दिया, अब ये कलम मेरा अंतिम समय तक अंतिम सांस तक चलते रहे, अंतिम समय में लिखनी जो है लिखा नहीं जाता, लिख भी लिखते हैं, ऐसा ऐसा कांपते हैं ना, ऐसा ऐसा कांपते हैं, वो लेखा को लेके क्या लिखा है पढ़ा नहीं जाता, पढ़ा नहीं जाता, लेकिन फिर भी लिखते हैं लेखा। जो भी है ऐसा है कि हम जाके गुरु जी को, गुरु जी बोले तुम पढ़ो हम सुने, गुरु जी ऐसा करके सोए हुए नाम कर रहे हैं, हम पढ़ते रहे पूरा सुना है, सुनने के बाद हाँ हूँ कुछ नहीं बताया, सुनते रहे पूरा आनंद से, देखिए क्योंकि चेहरा देख के पता चलता है गुरु जी प्रसन्न हो कि दुखी है, सिद्धांत तो मेरा ठीक है कि नहीं, चुपचाप गुरु जी सुनते रहे और चेहरा देख के लगा कि प्रसन्न है। उसके बाद जब ही मेरा ये प्रसंग आया कि सारे मंदिर का जो घड़ी जो स्टॉक ऑफ हो गया, इसका जो सिद्धांत तो हमने लिखा है, गुरु जी एकदम आनंद से मारे बोले तुम ऐसा लिखा है बहुत अच्छा, हमने क्या लिखा था, हमने क्या लिखा था, गुरु जी लिखाया, मैंने नहीं लिखा, गुरु जी अंदर में मैंने कलम तो पकड़ के रखा था, मैंने लिखा था पौपा जी का अंतिम समय में जब पौपा जी अंतर्धन किए तो सारे मंदिर का गौड़िया मठ का जो जितना सारे घड़ी है वॉच है जितना सारे वॉल क्लॉक सब एक जगह स्टॉक अप हो गया। इसका सिद्धांत तो गुरु जी मेरे से लिखवाया कि मानो कि लगता है प्रभुपाद नित्य जगत में प्रविष्ट किए जहाँ इस जगत का टाइम का कोई मूल्य नहीं, नित्य जगत में गोलोक धाम में पहुँचे जहाँ नित्य वर्तमान काल विराजमान है। गुरु जी बड़ा प्रसन्न हो गए रे सिद्धांत तो एकदम। अंतिम में क्या कि सब दुखी होके आए, उसके बाद जो है पहुँचे पत्रिका प्रकाश किए, अंग्रेजी बांग्ला हिंदी तो हमारा ही जो लेखा हम कंपोज सब किए, इसका ही हिंदी अनुवाद दूसरा हमारा ही अनुगत्य में किया था दिल्ली, हमारा गुरु भाई सब वो सब किए, क्योंकि मेरा पास स्पेनिश भाषा भी मैं निकाला था, मेरा जो लिखनी जो प्रकाश किया उसको स्पेनिश में ट्रांसलेट किया, ऐसा करके बड़ा आनंद उत्सव हुआ। उस समय मेरा ऐसा थोड़ा शरीर भी खराब हो गया था ऐसा करते करते, क्योंकि उस समय अलग सा स्थिति था, ना खाना पीना बैठना कोई समय नहीं, दिन भर आनंद ही आनंद गुरु सेवा। हमको अभी ये सब याद आए तो आश्चर्य लगता है जो गुरु जी कौन है जो मेरा अंदर में इतना उत्साह पैदा कर दिया।
जब ही हमी मैगजीन पास प्रकाश करने के बाद गुरुजी का कमरे में पहुंचे आनंद के साथ, गुरुजी गुरुजी, जो लगता है कि गुरुजी विश्वास से उठकर बच्चा का माँ भी मेरे को ऐसा करके, हम आनंद के मारे नाच रहा है ना, तो गुरुजी बिस्तर में ऐसा ऐसा कर रहा है, उठ तो नहीं सकता, हमको आलिंगन आदर किया बहुत, मैंने इतना आदर खाया गुरुजी का, ये इसीलिए बंदर बन गया, जितना आदर किया है गुरुजी तो बंदर बन गया, बहुत आदर हमको ही दिया है, बहुत आदर, वो हम जाने नहीं पूर्व जन्म का क्या कुछ है कि नहीं है, लेकिन एक बात है गुरुजी का बारे में बताएं, जब भी मैं कोई, मेरा उम्र तो उतना नहीं था, मेरे से उम्र वाले थे, इसलिए जब कोई पत्र पत्रिका का प्रकाशन सौ वर्षों का नहीं पहले का कभी प्रकाश करते थे, अगर बड़े बूढ़े कोई कोई उम्र वाले कोई महाराज लेखा भेजा, सबका लेखा है ना, तो मेरा नियम क्या, मेरे को तो आपने सेवा दिया, जैसे जैसे वैशासन में बैठा दिया, तो मैं तो वैशासन का गुलामी कर रहा हूँ, मैं तो वैश नहीं हूँ, तो ऐसा ही मेरे को जब बैठा दिया संपादक का, तो मेरा फर्ज क्या, सबका लेखा पढ़ के देखे कहाँ कुछ है कि नहीं, किया सिद्धांत तो ठीक है कि नहीं, तो मेरा बड़ा बेचैनी आता था जब देखे कभी किसी सन्यासी ने या किसी हमसे बड़ा है वो लेखा लिखा है उसमें सिद्धांतों का कुछ गड़बड़ लगता है, और हम कैसे एडिट करें, हम छोटा है गाली देगा मेरे को, मेरा बड़ा चिंता होता था, ऐसा हम एडिट करें तो प्रकाश कर दे, वो बोले हमारा लेखा क्यों चेंज किया, गाली देगा ना, तो मेरा बड़ा हैरान हो गया, मैं क्या करें, गुरु जी का चरण का शरण लिया, क्या करे, हर स्थिति ऐसा है कि गुरुजी का पास जा जाके बार बार डिस्टर्ब करे उचित नहीं है, कि गुरुजी अशुद्ध लीला कर रहे हैं, वो भी पूरी में है, हैं, तो मेरा अंदर में गुरुजी एक विचार दिखाया, एक प्रेरणा दिया, मैंने क्या करता, वो लेखा को लेके और जो एडिटिंग जो है एडिट करके जो आया है, एडिट का बाद जो आया है उसको लिखा, और इंटेक्ट वो महाराज जी का लेखा, हम कुछ नहीं है, एडिट करने के बाद जो सिद्धांत आता है ये सिद्धांत, और वो महाराज जी जो लिखा वो लिखते दोनों सारे एडिट करने के बाद पूरा किताब को लेकर सिला संतों को सिंह महाराज के पास पहुंच जाते, संतों महाराज बड़ा प्यार करते थे हमको, बड़ा उत्साह देते थे, ऐसा ही बात बोलना, हरि कथा ऐसा ही बोलना, चेंज नहीं करना, कोई अगर भगा दे तो भग जाना चले जाना, लेकिन कथा को चेंज नहीं करना, ये सब महापुरुष का आशीर्वाद है मेरा, यही बोलना, अगर किसी को पसंद हो तो सुने नहीं तो चले जाओ, संत महाराज बोलते थे, अंतिम समय था इतना प्यार करते थे, लेखा भी है उसका चिट्ठी भी है, जो जो आशीर्वाद किया था सूर्यकुंड में मैं था, जो आशीर्वाद किया था संत महाराज वो मेरा जिंदगी में सच्चा हुआ, जो जो लिखा लिखा था धाम सेवा का बारे में तुमको ये करना सब बाद में देखा सब सच्चा हो गया, वो महापुरुषों का वाणी ऐसा है, अंतिम में क्या कि हम महाराज जी के पास जाके महाराज जी पर बोलो कैसे आना पड़ा, बोले महाराज जी एक बात है आप बिस्तारा में रहो, हम थोड़ा सिद्धांतों का बात हम आपका था आपको पूछे, हाँ हाँ पूछो पूछो, बोले दो सिद्धांत हम बताएंगे, एक तो एक सिद्धांत तो एक बताएंगे वही सिद्धांत को ठीक है कि नहीं बताना, और दूसरा एक सिद्धांत बस ये ठीक है कि नहीं, ऐसा महाराज जी बोले हाँ बोलो, अच्छा ये लिखा पढ़ना, वो जो इंटेक्ट लिखा है उसका जो लिखा है पढ़ना शुरू कर दिए, लेकिन ये पढ़ते पढ़ते महाराज जी जिस जगह सिद्धांत हुए ऐ कौन लिखा ये, महाराज जी तो नाम नहीं बताएंगे लिखा है कोई चलेगा नहीं सिद्धांत, अच्छा महाराज ये सिद्धांत अगर हो कैसा है बोल के महाराज जी के पास वो चेंज किया हुआ सिद्धांत, हाँ ये ठीक है ये चलेगा, तो हमने हमारा अंदर में अभी हौसला आया थोड़ा बल आया कि महाराज जी बोला, अंतिम में जाके एडिट करके उसी को ही प्रकाश कर दिया, और ओ महाराज मेरा ऊपर गुस्सा हो गया आपने क्यों चेंज किया मेरा, हमने चेंज नहीं किया, देखो हम तो आपका छोटा है बहुत, संत गुस्से महाराज के पास गया था आज चेकअप किया, बोला इसी तरह तब तो और कोई बात नहीं बोला, ऐसा गुरुजी मेरे को प्रेरणा देते थे कैसे कैसे बाँचना है, आक्रमण से कैसे बाँचना है, कैसे कैसे क्या करना है, ये सब गुरु जी सिखाया था, अंतिम समय तक ये महापुरुष जो है कितना वाणी सेवा किए, कितना रात जो है सोया नहीं, बहुत बहुत सारे ये दिन पे दिन सोया नहीं, सब जितना सारे भारती महाराज जी है ये सब है ये सब साक्षी है,
ये देखिए गुरु जी सोए नहीं, पूरा रात बैठ के लिखते रह गए लिखते रह गए लिखते रह, ऐसा प्रभाव है। और अंतिम में जब कोई भी आए, महाराज आप अभी सोए नहीं, रात दो बज गया, हाँ अभी सोएंगे अभी सोएंगे। फिर कोई आदमी अढ़ाई तीन बजे उठे, महाराज अभी सोए नहीं, आ अभी सोएंगे जरा बाद। अंतिम में आई आरती का घंटा हो गया, आज हो गया ठीक है। ये जो सेवा में तन्मय भाव आदमी, जो गुरुजी सेवा क्या चीज़ है इसको समझाया। आम आदमी समझता है कि बड़ा बड़ा बिल्डिंग बनाना, बड़ा बड़ा भोजन पानी भंडारा, इसको ही सेवा मत। भक्तिपूर्ण पूर्वी श्री महाराज जो सेवा किया उसको बारे में किसी का ध्यान नहीं, क्योंकि मोटा आदमी जो है, मोटा बुद्धि वाले वही समझता है, उसको ध्यान नहीं है ये कितना बड़ा गुरु सेवा है। वो जानता है बड़ा बड़ा सब व्यवस्था कर दो, सब सब वो गुरु सेवा हो गया। तो इसके द्वारा मैं प्रमाण किया, बहुत आदमी जो है भक्ति प्रमोद पूरी ऋषि महाराज इतना बड़ा महापुरुष है, फिर भी महाराज जी को उपेक्षा किया बाहर दृष्टि में, कि तो पैसा नहीं है, शिष्य नहीं है, मुख में जबान पे बोला नहीं, लेकिन आचरण के द्वारा ऐसा प्रमाण होता कि महाराज जी को क्या है, कुछ नहीं है। बाद में ठाकुर जी उसको चका दिया, जो लोग किया था अपना, उसको तो गया, भजन तो नहीं होने, किसी का भजन नहीं हुआ, किसी का भजन नहीं हुआ। जहाँ जहाँ गुरु जी का थोड़ा बहुत अवहेलन हुआ, वहाँ कुछ नहीं, शांति नहीं है। हम नाम नहीं बताएंगे, वो सब सोसाइटी में शांति नहीं, खून खराबा चल रहा है, हम नाम नहीं बताएंगे, वो सब सोसाइटी में शांति नहीं है। जो जो गुरु महाराज जी को थोड़ा अवहेलन के क्या है, अंतिम समय में जाने का पहले ठाकुर जी चैतन्य महापुरुष दिखा दिया, देख तो लोग ये महापुरुष को ऐसा किया, तमाम दुनिया में उसका नाम फैल गया, चारों ओर, चाहे अमेरिका जाओ, फ्रांस जाओ, इटली जाओ, कहीं भी जाओ, पृथ्वी का कोने कोने, ये महापुरुष का नाम है, किताब है सब कुछ। और पैसा नहीं है सोचता है वैष्णवों का, वैष्णव पैसा देके क्या करे, कोई सेवा है तो इच्छा है तो कर दो, जिसका अंदर में सेवा का रुचि है वो खबर लेता है महाराज जी ये सेवा करने जाता है, रुचि है तो कर दे, ऐसे रुचि नहीं है तो ना करे। अंतिम में क्या हुआ, अंतिम में क्या हुआ बोलो, श्रीधर गोस्वामी महाराज का क्या हुआ, महाराज निष्किंचन थे, एक धूप काठी को तीन टुकड़ा करके सुबह में दोपहर को रात को, एक धूप खरीदने का भी पैसा नहीं। सेवक आके गुरुजी को बोलते, गुरुजी आज क्या रुसी होगा, क्यों, बोला आज तो एक्चुअली कुछ नहीं है, क्या रुसी करे आज। तो श्रीधर गोस्वामी महाराज बोले, गुल्लर का पेड़ है ना, डुमुर डुमुर गुल्लर का पेड़ है, वहाँ से थोड़ा गुल्लर ले आओ, गुल्लर उतार के ले आओ, आलू तो है ना, आलू थोड़ा है बस, उसी का रसा बनाओ, डाल तो थोड़ा है ना, उसको रसा बना के भोग लगाओ। ये जो जिंदगी छा, मेरा कहने का मतलब है वो सब जिंदगी गया, अभी खीर परी पूड़ी कचौड़ी मालपुआ कुछ भी खाओ, लेकिन हृदय में कोई सेटिस्फैक्शन है नहीं, क्योंकि वस्तु में कोई शांति नहीं है, भाव में शांति है। देखो कितना खाना पीना, कितना वैभव है, लेकिन आज शांति नहीं है। लेकिन उस समय में महापुरुष का सामने बैठकर सोरा कीर्तन सुने, सोरा हरिकथा सुने, क्या फोर्स, क्या बल आता था, हमने देखा आश्चर्य। आज हमारा व्यासासन में बैठ के ऐसा हमारा चिंतन आ रहा है कि एक 100 साल का, 100 साल का ऊपर उम्र है, बिस्तरा में ऐसे है, उठ नहीं सकता, लेकिन वो महापुरुष बिस्तरा में है अपना कमरे में भजन में, लेकिन इसके द्वारा सारा पृथ्वी में प्रभाव फैला हुआ है। वो महापुरुष एक जगह बैठा हुआ लगता है कि एक बिस्तरा में है, लेकिन वो कितना प्रभाव हमारा अंदर में फैल रहा है, सब कोई का अंदर में, एक जगह बैठे बैठे, हाय राम, लगता है कि गुरु जी बैठा है, कुछ नहीं कर रहा है, लेकिन वो बैठे बैठे हम आश्चर्य है। मठ में जैसे आनंद का लहर है, गुरु जी है कुछ नहीं तो मत, तो सब कुछ है, आनंद का लहर, आनंद का बाढ़ आ गया, बाढ़ इतना आनंद। और जब अंतिम समय में ऐसा ऐसा 1997 में, क्योंकि गुरु जी का आविर्भाव हुआ था क्या है 1898 और तिरुभाव हुआ देखो 99, मतलब 99 में पूरा साल पकड़ लो, 2000 पकड़ लो, क्योंकि
जिस कार्तिक महीना में गुरुजी मेरे को ये बेच दिया था, ये अधम को, आश्चर्य है गुरुजी ये अधम को गौड़ीय समाज का सबसे बड़ा भजन का जो विप्रलंब भाव का जो टॉप मोस्ट पीठ है उसका नाम है नीलाचल क्षेत्र, भक्तिमन ठाकुर बताए। उसी नीलाचल क्षेत्र में पूरा रात गुरुजी जागा था रास पूर्णिमा का, और हम भी जागा था पूरा रात माला करते रहे, और उसके बाद मेरे को अकेला बुलाकर ये बेच दिए, बहुत मजा भी किए, और उसके बाद ही चला गया दिया बस, उसके बाद ही एक डेढ़ महीना बस, उसके बाद तो अब तो देख रहे हो अभी तो अंतिम मेरे को बेच दिया बस। आश्चर्य बात है, अंतिम लीला प्रकाश की थोड़े दिन रहा तो आश्चर्य के बाद मैं वहाँ सोचते रह गए कि कैसा कीपा है। देखो इसके बाद जो है इसी आस्थी का तिथि एक साल रहा मेरे को देने के बाद, तो समझो कि एक साल नेक्स्ट इस कार्तिक महीना में रास पूर्णिमा का दिन दिया और नेक्स्ट रास पूर्णिमा में चला गया। बड़ा आश्चर्य की बात है, पूरा जिंदगी दिखाया, अंतिम समय तो कम से कम एक साल होगा, एक साल की छः महीना आठ महीना गुरु जी के कमरे में अमेरिका से एक आदमी पूरा कैमरा लगा दिया था, पूरा दिन गुरु जी क्या कर रहा है उसी उम्र पे घर में बैठ के, क्योंकि घर बंद है कैमरा पे पूरा लगा हुआ है, किसी को पता नहीं था, छोटा सा कहाँ मिसिंग लगा दिया था पूरा। अब उसी लिए इंटरनेट में गुरु जी का ये सब देखने को मिलता है, क्या कर रहा है, पूजा कर रहा है, रो रहा है, ये सब अंतिम समय में जाने का समय में अस्वस्थ लीला प्रकाश किया। अस्वस्थ लीला प्रकाश करने का बात क्या हुआ, वह जो है उसको कलकत्ता में ले आ गया, कलकत्ता में नरसिंह हुआ आदि सब इस समय अस्वस्थ लीला की। लेकिन पूरा रास्ता जो है आते आते कीर्तन कर रहा है, माला कर रहा है, खाली हाथ कुछ नहीं है, माला कर रहा है जिंदगी का। अब पूरा तमाम अंतिम समय हम देखा ये क्या प्रभाव है, पूरा रात को कैसे भजन करते रहते, देखने में लगता है कि सोया हुआ है पूरा रात ऐसा। और जब गुरुजी अंतोध्यान किए तो उस समय मैं भक्तिवल्लभ तीर्थ गोस्वामी महाराज जी का साथ वृंदावन में थे, महाराज जी मेरे को बुलाए अचानक 3:30-4 बजे हमको बुलाया, बोले महाराज आपको बुला, हम बुला रहे इतना सुबह चार बजे सुबह 4:30 वृंदावन में 4 बजे मतलब बहुत, बुलाया कमरे में लाया, आंखों में आंसू लेके बोला श्रील महाराज जी गुजर गए आपका गुरु जी। हाँ गुरु जी गुजर गए, ऐसा बोले हम तो पागल हो गया सुनने का बात, क्या क्या अपना कमरे में गया जो और अपना कुछ नहीं है, और जो छोटा मोटा जो कपड़ा है वो लेके बुद्धि काम नहीं कर रहा, दौड़ के एकदम हम मथुरा स्टेशन में गए और बुद्धि काम नहीं किया, पैसा लिया कि नहीं, कोई पैसा तो है ही नहीं है, पैसा क्या ले। हाँ उस समय गया, उधर जाने के बाद मथुरा में दिमाग काम नहीं कर रहा, कुछ किसी ट्रेन में चढ़ गया, जाने का पहले हिंडोन आया, हिंडोन बोल के स्टेशन आया, हम बोले कहाँ जाए भी तो उल्टा रास्ता जाए बाबा, आप कहाँ जाओगे, हम कल ये नहीं जाएगा उतर जाओ, दिमाग भी काम नहीं, हिंडोन में उतर गया, उतर के बोलो है काम का टुंडला जाओ आपको कल का मिल जाएगा, अभी टुंडला जाए कैसे, और एक ट्रेन पकड़ा फिर दूसरा जगह आया, वहाँ से ठाकुर जी के पास एक साधन है, एक आदमी हमारा साथ था वो बहुत प्यार करते थे, वही दिया किराए फिराए जो कुछ, जाके तुरंत एक गाड़ी मिला, वो हमको टुंडला स्टेशन में पहुंचा दिया। टुंडला स्टेशन में जब ही हमारा गाड़ी वो जो गाड़ी पहुंचा, ऑटो फोटो जो भी है याद नहीं, पहुंचा तो देखा उधर अनाउंसमेंट हो रहा है, हैं कलका मेल इज कमिंग प्लेटफॉर्म नंबर 10, बस हम भी प्रवेश किया और बोला कलका मेल इज कमिंग उस प्लेटफॉर्म पर, हम जाके गया काम नहीं कर रहा है, दिमाग काम नहीं कर रहा, हम इतना भीड़ है, रिजर्वेशन तो है नहीं क्योंकि पहले से कोई व्यवस्था है नहीं, मैं जोर जबरदस्ती चढ़ गया लोकल में, क्या करें। और पूरा आके उस दिन लगता है कि रॉकेट का मापी चल रहा है, कोई लेट तो दूर की बात है, वो माने बिफोर टाइम चल रहा है ट्रेन, ऐसा करके वर्धमान को उतारे, उतारने के बाद उधर से गाड़ी पकड़ा नवद्वीप पहुंचा, और गंगा में जाके शिव मंदिर में, तो शिव मंदिर है
क्षेत्रपाल सिंह ने दंडवत किया, उधर अपना सामान को रखा, नहा, उसके बाद आनी करके दौड़ के गया गुरुजी का उधर। देखे गुरुजी को लेके पुरुष पुरुषोत्तम नीलाचल से आया। पहले तो थोड़ा ट्रीटमेंट हो गया था कलकत्ता में बेलव्यू, उसके बाद पुरी में ले गया था। पुरी में नीलाचल क्षेत्र में गौरंग महाप्रभु का जब विप्रलम्ब के तो अंत ध्यान के स्थान उधर ही सोरी छोड़े, वहाँ से लाते लाते गुरुजी भी लाए, हम भी पहुँचे। हम बोला आश्चर्य की बात है, देखो ना तो किराए का पैसा है, ना तो कुछ है, सहारा है, कुछ नहीं है। गुरु अगर चाहे तो दर्शन दे तो हो सकता है। बहुत आदमी प्लेन में आया, प्लेन तुरंत एक्स्ट्रा पैसा देके प्लेन में आया, उसका भी दर्शन नहीं हुआ, क्योंकि दोपहर को 12 बजे तक अपेक्षा किया, जो आया तो आया, नहीं तो फिर समाधि दिया। समाधि देने के बाद अब तो सोचते रह गए क्या किया जाए, गुरु जी तो चले गए। उसके बाद जो है समाधि देने के बाद हम समाधि के सामने बैठ गया, समाधि के सामने बैठ के चिंता करते रहे, अब क्या करें हम, हमारा जिंदगी में क्या होगा गुरु जी। उस समय कोई नहीं है, सब समाधि कांचा समाधि है, सब चले गए, भोजन भंडारा हो रहा है सब। उस समय में मैं समाधि के सामने चुपचाप बैठ गया और चिंता करते रहे मेरे जिंदगी में क्या होगा। तो गुरु जी उस समय कुछ प्रेरणा दी। उसके बाद गुरु जी का जो प्रसाद है भोग, वो मिला था। अभी भागवत जी महापुराण का काल चर्चा किया था, ये नवयुवन